नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर रौनक शाह। आज हम ट्यूसडे हेल्थ टिप में बात करेंगे बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम विंटर कफ एंड कोल्ड। जैसे ही सीज़न चेंजेस होती है, कॉमन कोल्ड सभी एज में इक्वली सबको होता है, चिल्ड्रन, एडल्ट और ओल्ड एज पीपल। अगर सेकेंडरी इन्फेक्शन नहीं है तो होम टिप्स काफ़ी इफ़ेक्टिव है। उसमें बहुत ही इफ़ेक्टिव है लेमन, सिनेमन एंड हनी। हाफ स्पून ऑफ हनी लेना है, उसमें फ्यू ड्रॉप्स ऑफ लेमन डालना है और एक पिंच सिनेमन डाल के आपको सिरप बना के ट्वाइस ए डे लेना है। उससे आपकी कॉमन कोल्ड और कफ में काफ़ी फ़ायदा होगा। दूसरी जो टिप है फ्लैक्स सीड्स है, बहुत ही इफ़ेक्टिव है। उसको 1 टेबल स्पून लेना है फ्लैक्स सीड्स को, साथ में 1 कप पानी में उबालना है जब तक वो ठीक हो जाए। बाद में उसको स्ट्रेन करके फ्यू ड्रॉप्स ऑफ लाइम जूस डालना है और साथ में हनी भी डालना है। ये आपको कंज्यूम करना है मिक्सचर दिन में 2 या 3 बार। सो उस पर भी आपको काफ़ी फ़ायदा होगा कफ और कोल्ड में। सबसे इफेक्टिव है प्रिकॉशनरी मेजर्स। जब भी आपको कॉमन कोल्ड और कफ है तो आपको डेयरी प्रोडक्ट्स लेना नहीं है, कैफीन को भी नहीं लेना है, और डू नॉट ईट स्पाइसी फूड, प्रोसेस एंड फ्राइड फूड, बट इंक्रीज योर फ्लूइड इंटेक और इनहेलेशन तो लेना है, साथ में रेस्ट भी करना है। होम्योपैथिक मेडिसिन इन अ विंटर कफ एंड कोल्ड गिव्स एक्सेलेंट रिजल्ट as it reduces the frequency, severity and the durations of episodes of cough and cold. अगर आपको लॉन्ग टर्म प्रॉब्लम्स है तो आप कॉन्स्टिट्यूशनल ट्रीटमेंट ले सकते हो, और जो फ्रिक्वेंट कोल्ड एंड कफ है वो आप परमानेंट मिटा सकते हो। अगर सेकेंडरी इन्फेक्शंस बार बार होता है आपको, तो एंटीबायोटिक्स, एंटीहिस्टामिन्स की मेडिसिन भी आप अवॉइड कर सकते हो अगर आप सही होम्योपैथिक मेडिसिन लोगे अकॉर्डिंग टू डॉक्टर्स गाइडेंस। अगर जेनेटिक टेंडेंसी है तो आपको इम्यूनिटी बूस्टअप करना है और आपका डिसीज़ को ट्रीट करना है परमानेंटली रूट लेवल से। सो इसमें होम्योपैथिक काफ़ी इफ़ेक्टिव है और विच गिव्स लॉन्ग लास्टिंग रिलीफ। थैंक यू।